यहाँ पर आपको हम बता रहे हैं कि साइकिल कैसे बिल्डिंग करते हैं। तो साइकिल बिल्डिंग करना तो आपको पता ही होगा, लेकिन साइकिल जो बच्चों वाली होती है बहुत हल्की होती है, इस वजह से जो है उसे बिल्डिंग करना नामुमकिन होता है आर्क से। लेकिन यहाँ पर बहुत आसानी से बिल्डिंग हो जाती है। और वो कैसे करना है, आपको मशीन में, अगर आपके इलेक्ट्रॉनिक मशीन है तो आपको वहाँ पर वोल्टेज सेट करना है 95, और 95 वोल्टेज सेट करने के बाद फिर आपको क्या करना है, रॉड लेना है डबल। एक रॉड लगाना है जहाँ पर वेल्डिंग करना है, फिर दूसरा रॉड उसके ऊपर से लगाना है, और रॉड पतला वाला, सबसे पतला वाला होना चाहिए, और आपकी वेल्डिंग हो जाएगी।